बोलो बोलो ये वेल्स आ गए। बोलो बोलो बोलो। Yo guys, we are about to enter. We are about to enter. We are about to enter Wales थोड़ी देर में। तो ये हम पहुंच गए थे वेल्स ब्रिज पे, जो कि वेल्स को और लंदन को कनेक्ट करता है। काफ़ी ह्यूज और अच्छा और बहुत सुंदर ब्रिज है। तो उसके बाद हम ये कुछ हसीन वादियाँ देखते करते अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच गए थे। तो यहाँ पे हम पहले भी आ चुके हैं, पर हमारे दोस्त नहीं आए, तो हम उनके लिए आए थे। और जैसा कि आप लोगों को पता लग ही रहा है कि हमारी वीडियो में वॉइस नहीं है, मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ पीछे से, क्योंकि कैमरा में थोड़ा सा ग्लिच हो गया, जिसकी वजह से रिकॉर्डिंग्स की ऑडियो सारी आई ही नहीं, पता नहीं कैसे। तो ये रास्ता था जहाँ से हम होकर निकले और वाटरफॉल तक पहुँचना था। तो ये कोई 15 या 20 मिनट की शायद वॉक थी। जब हम फाइनली वाटरफॉल पे पहुँचे और वहाँ पे हमको हमारा एक सब्सक्राइबर और फ़ैन मिल गया था। नहीं भाई, सब्सक्राइबर तो नहीं था, इंडिया से भाई था कोई। ऐसे ही बस देख के अच्छा लगता है ना, अपने लोग जब मिलते हैं पराए देश में। बस ऐसे ही थोड़ी बहुत बात की, फिर भाई को टाटा बाय बाय बोल के हम वाटरफॉल की तरफ चले गए नीचे की ओर। और प्रेम को हो रहा था, चुल मच रही थी। वो कहता कि चलो अब इतनी नज़दीक आ ही गए हैं तो क्यों ना नहाते हैं उसके अंदर। तो हम बिना कुछ सोचे समझे नहाने अंदर चले गए। ठीक है। तो उसके बाद हम वहाँ से निकल गए और रास्ते में हमको एक अच्छी जगह दिखी जहाँ पे हम फ़ोटोशूट के लिए रुके। कितना कितने पहले इतना फील किया होगा ना। प्रेम ने भी शायद किसी ना किसी के लिए किया हो, और इसने भी शायद किसी ना किसी के लिए किया होगी, है ना। तो तुम तेरे आंचल में आए थे हम तो फरजाद होने के लिए, और किया था हमने तो इश्क आबाद होने के लिए। क्या बात है। तेरे आंचल में आए थे हम तो फरजाद होने के लिए, और किया था हमने तो इश्क आबाद होने के लिए। और तुम्हारी ये मासूमियत है या कपट बाकमाल है। तुम्हारी ये मासूमियत है या कपट बाकमाल है, जो हम हर बार चले आते हैं बर्बाद। थोड़ा सा गहरा है, अगर थोड़ा सा ना। निभाना सको जो इश्क तो, क्या निभाना सको जो इश्क तो कब्र पे मेरी आ जाना। निभाना सको जो इश्क तो कब्र पे मेरी आ जाना। छू लेना एक बार मुझे तुम फासले भी मिटा जाना। छू लेना एक बार मुझे तुम फासले भी मिटा जाना। फिर भी जो ना जागू मैं तो ले आना एक चादर तुम भी, बोसा दे के लब से अपने कफन बना बिछा जाना। मित्रों, नहा धो के हम हो गए रेडी। प्रेम देख लो भाई, ये तो महाराजा ही बन गया, ये तो बॉस ही बन गया, ये तो भाई साहब पैंट शर्ट पहन के। ये बन गया अल्लादीन का। घिसना पड़ेगा, घिस रहा हूँ। इसमें से क्या निकलेगा घिसने से? ये तो पहले ही निकली हुई है। अच्छी लग रही है। इधर मिरर नहीं है ना, इसी में देख। इसी में देख लो। तो भाई हम तीनों रेडी हैं सबसे पहले। तो अभी आगे लेट होगा तो हमारी वजह से नहीं। हम रेडी हैं भाई सबसे पहले ना। ये भले ऐसे ही पड़े हो। भाई देखो रात को हमने फोन फायर किया था, चाय बनाई सुबह। ये मैं टेंथ ये सुबह चाय बनाई थी पीपू के। तो भाई अभी हम इंतजार कर रहे हैं अलीशा का। अलीशा जैसी आती है वैसे हम यहाँ से निकलेंगे। ठीक है, कहाँ जा रहे हैं अभी हम? कॉर्नवॉल। पहले कॉर्नवॉल जा रहे हैं अपन। एक और जगह है इधर, इधर पास में आधा घंटा दूरी है, वो भी देखते हैं पहले, फिर उसके बाद कॉर्नवॉल की तरफ निकल जाएंगे। भाई दो ही मेहनती लड़की हैं, दो ही बस। तू बोली 2 चद्दर हैं, मैं तो इसलिए नहीं आया। तू बोली 2 चद्दर हैं। हाँ भाई देखो, मैं ही सिर्फ काम का इंसान हूँ इधर। काम करवा रही हूँ मैं ही सिर्फ यहाँ पे काम, देखो कितना काम करवा रहे हैं मेरे से लोग।
जा रहे हैं भाई खाने, कुछ खाने जा रहे हैं, कुछ निकल गए हैं ऐसे। ये देखो सब उतरते हुए उतरते हुए ऑरेंज परी में, ऑरेंज परी में ये भाई ऑरेंज परी में मगरमच्छ देखो, बैठा अंदर। मगरमच्छ, कपड़े भी मगरमच्छ जैसे, देखो सब डॉट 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 डॉट। आई शॉपिंग करवा रही मेरे को। हाँ, थैंक यू देखो यार, थैंक यू सो देखो। मच, थैंक यू भाई। आज सब लड़कियां सब लड़कों को सलमा, हाँ मजा आ जाए, मजा आ जाए। सलमा कहाँ गई? मैं लड़का हूँ। तू तो अलादीन बनी। शॉपिंग करवाओ, क्या चल रहा है? नहीं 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 नहीं, ये गलत बात हो रही है, शॉपिंग करवाओ। गलत बात हो रही है। आजा पहना दूँ, पहन लिया? नहीं रुक जा रुक जा रुक जा, स्कूल ले भाई, पकड़ इसको, मैं पहना दूँ इसको जूते। ले भाई देखो भाई, ये होता है, प्यार का नतीजा। ये होता है थल्ले लग गया बंदा, ये जनानी थल्ले लग गया। भाई कमेंट में बताओ ये रिबन कटिंग सही हो रही है? चलो जी, हेलो, क्या दिलवा रही हो मेरे को? जो भी तुम, हैं? जो भी चाहिए। भाई श्वेता मेरे को शॉपिंग करवा रही है आज। मेरे को सलमा ये रिकॉर्ड हो रहा सब कुछ, समझ रही है ना? अब किधर जाना है ये बताओ। कैडबरी, हम इधर ही आएंगे। कैल्विन क्लेन के सामने बॉडी शॉप। भाई यार ये किधर घुस गया यार, चॉकलेट खाने वाला काम नहीं अपना तो। 50% ऑफ देख हर जगह पे भाई। चाहिए ऐसे सर, देखो उधर द विलेज कैफे, छोटा सा है, ये गांव सा ही है ना, पर सुंदर बना रखा बहुत ज़्यादा। देखो भाई क्या बात है। चलो भाई, अभी हम आए हैं विलेज में, आउटलेट होता है ना, आउटलेट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लेना है? कुछ भी अगर कुछ अच्छा लगेगा तो लेंगे। क्या हुआ भाई? ओ माय गॉड भाई, इधर से हम भारी शॉपिंग करके हाँ ये देखो देखो, निकल चुके हैं। भारी शॉपिंग किया हमने। ये भाई देख लो, भारी शॉपिंग की है। और ये और लेने हम आए थे जॉर्डन। इधर से श्वेता मुकर गई, इधर से अलीशा मुकर गई। अब उम्मीदें लेके जा रहे हैं वापस। उम्मीदें लेके जा रहे हैं वापस। हाँ बोला ही नहीं था जो मुखर गई। नहीं मुकर तो गई, बोला तो था तूने, हाँ झूठ मत बोल। मैंने कब बोला? और सलमा तो पहले ही मैंने तो बोला ही नहीं, मुकरी हुई औरत है ये। जान के सब तू बहन चारा ही नहीं हुआ बेटा, हम भी तो रखते हैं अपनी टीम में। चल निकल अब यहाँ से। ये बहन बराबर नहीं है, दूसरी बहन चाहिए उसको। मम्मी से बोल अपनी से। मम्मी से। भाई निकल रहे हैं अभी हम सबवे के लिए। ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो चुके हैं। सोचा था 2-3 जगह पे जाएंगे, पर एक आधी जगह पे भी चले जाएं तो बहुत बड़ी बात है। हाँ? क्या क्या बना रहा है? ओह माय गॉड, फोटोशूट चल रहा है। नर्वस ही होगी तू मेरे आने पे। कर ले पोज बना ले मेरे को देख के।